तो ये अभी एक पैशन प्रो आई है, मैं इसमें प्रॉब्लम बताता हूँ। इंजन की आवाज़ सुनाई आ रही है, तो इसको खोल के देखता हूँ क्या हो गया इसमें, क्या मिटा है इसका। इसको खोलते हैं और इसमें चैम्बर वगैरह या तो नट वगैरह कुछ को लगाएँ, तो इसको चैम्बर वगैरह खोल वगैरह देखते हैं क्या निकलता है इसमें, क्या प्रॉब्लम निकलती है। ठीक है ना, वीडियो बने रहे हैं। चैम्बर खोल लिया अपन ने, ये चैम्बर खुल गया और ये कवर भी खुल गया, मतलब मेन चैम्बर के लिए चैम्बर खुल गया है। तो बेसिकली इसमें कुछ टूटा फटा नहीं है, नट वगैरह सारे टाइट हैं ये सब, और बेयरिंग भी सही बता रही है। तो यहाँ से सब सही है इसका यार। अब वो मेन वाले चैम्बर को खोल के देखता हूँ बार क्या प्रॉब्लम आ रही है। मैंने तो बहुत ज़्यादा बेसिकली इंजन की क्रैंक रहती है, नहीं तो वो डेड हो गई है इसकी। तो इसको और खोल के देखते हैं स्टार्ट का चैम्बर का अपन, तो देखते हैं इसमें क्या निकलता है। ठीक है ना, स्टार्ट तो सही है, प्रॉपर कोई प्रॉब्लम नहीं है क्लच में। ये मेन चैम्बर को खोलते हैं, मेन चैम्बर खोल के और देखते हैं क्या प्रॉब्लम आ रही है इसमें। ठीक है, इंजन ओपन कर लिया है, ये क्रैंक के साथ टोना। तो ये क्रैंक डेड है, क्रैंक आवाज़ कर रही थी अपनी, क्रैंक पूरी ख़त्म है मतलब की, तो क्रैंक आवाज़ कर रही थी। तो करते हैं इसको सामान बढ़िया प्लेस मशीन से, सामान तो सामान चेक कराता हूँ आपको और फिटिंग चालू करते हैं। ठीक है, इंजन हो रहा, क्रैंक हो गया आ गई अपनी। ये पुरानी क्रैंक की रॉड है, इसमें बेरन टूटी गई थी जब, देख रहा है कितनी कट गई है, फोकस करके देखो कितनी कट गई है। तो ये कनेक्टर रॉड नहीं टूट गई इसमें, ये कनेक्टर रॉड हो गई हीरो की ओरिजिनल है, हीरो की। और क्रैंक के दोनों बेरिंग चेंज हो रही हैं, जो अपनी क्रैंक के दोनों बेरिंग चेंज हो रही हैं। ले साथ को बताना यार, पहले प्ले कर रही थी ना, वो कोई 1% ही प्ले नहीं है। ठीक है ना, जो वही अपनी क्रैंक की बेरिंग हो गई हैं, जो पुरानी बेरिंग नहीं। और ये अपने हेड में बाल वगैरह डलवाएँ, न्यू बाल डलवाएँ, बाल सीले डलवाएंगे अपने। ठीक है ना, पुराने बाल ये रहा है इसके, पुराने बाल ये रहा है। तो इसको फिटिंग करते हैं, इंजन वॉश हो ही गया है, फिट करते हैं अपन उसको देखते हैं। ठीक है, उसका इंजन कंप्लीट कर दिया, क्रैंक का जो कंप्लीट हो गई, बेरिंग वगैरह लग गई, क्लच प्लेट न्यू डाल दी अपन ने। तो ये गाड़ी थोड़ा इंजन चला दिया अपन ने, अपन ने इंजन चला दिया था, टाइम चैन वगैरह सेट वगैरह सब नया डाल गया, ब्लॉक न्यू डाल गया। ब्लॉक इसका आया है, मैं बताऊँ आपको कितने का ओरिजिनल ब्लॉक लिया है। इसका ब्लॉक आया है 2920 रुपये का, पैसन एक्सप्रो के नाम से लिया है। डीजल वगैरह 3200 का था, तो डाला नहीं हमने, इसका नाम से लेकर डाला है। तो इसका गैसकेट वगैरह सब लगाते हैं और गाड़ी को चालू करके एक बार साउंड सुनाता है। पहले आपने साउंड सुनाइए और कंप्लीट होने के बाद फिर साउंड सुनना है। ठीक है, कंप्लीट हो चुकी है, पूरी टोटल फिटिंग वगैरह सब हो गई है। हाँ ठीक है, वहाँ गाड़ी चालू करते हैं अपन। इंजन का साउंड चेक करो, बिल्कुल 0-0 है। ठीक है ना, गाड़ी कंप्लीटेड है। और वो स्टैंडर्ड वो भी कंप्लीट हो चुकी है, उसको अभी बताता हूँ मैं। टैंक में कलर हुआ है,